हेलो। आज के इस वीडियो में हम फिर से टाइपिंग से रिलेटेड कुछ बातें करने वाले हैं। जो पिछला वीडियो का रिस्पॉन्स रहा काफ़ी अच्छा रहा। बहुत सारे स्टूडेंट के कुछ प्रश्न हैं, तो आज हम उस प्रश्न को डिस्कस करेंगे और फिर लास्ट टाइम में हमें क्या करना चाहिए, ये सारी बातें हम इस वीडियो में करने वाले हैं। तो सबसे ज़्यादा पूछे जाने वाला क्वेश्चन है कि नेट स्पीड काउंट होगा वहाँ पे कि ग्रॉस स्पीड। जैसा कि सबको पता है कि स्पीड कितना चाहिए CHSL में 35 वर्ड पर मिनट, मतलब यह ग्रॉस स्पीड। अगर आप टाइपिंग करते हैं तो मान लीजिए कि 35 का स्पीड टाइपिंग किए कर लिए, वो आपका ग्रॉस स्पीड हुआ। और एरर आपका आ गया थोड़ा बहुत, तो एरर जब घटने के बाद आता है नेट स्पीड। तो जो फाइनल होगा उसमें क्या काउंट होगा, वो ग्रॉस या नेट। तो जो फाइनल होता है उसमें ग्रॉस स्पीड काउंट किया जाता है, उसको देखा जाता है। जैसे आपने एग्जाम में 33 वर्ड पर मिनट का टाइपिंग किया, 33 वर्ड पर मिनट आपका स्पीड था और आपका एक्यूरेसी 99% था, मतलब एरर ना के बराबर था। 99% प्लस था आपका एक्यूरेसी। तो अगर यहाँ पे आप देखते हैं तो आपका स्पीड अगर 33 या 34 के आसपास है, इसमें भी आप क्वालिफाई कर जाइएगा। अगर आप 32 का स्पीड टाइप करते हैं और 0% एक्यूरेसी 0% आपका एरर है, मतलब आपने जो भी टाइप किया 100% टाइप कर दिया और आपका स्पीड मात्र 32 है, इस पर भी आपका काम चल जाएगा। अब हम बात करते हैं मोबाइल टाइपिंग को लेकर। तो बहुत सारे बच्चे का क्वेश्चन है कि मोबाइल पे टाइपिंग कैसे होगा। तो अब ज़्यादा टाइम बचा नहीं है, तो मैं सजेस्ट करूँगा कि आप मोबाइल अगर किए हैं तो ठीक है, लेकिन अब किसी न किसी साइबर कैफ़े में जाकर या जो भी कंप्यूटर का क्लास होता है वहाँ पे कुछ दिनों के लिए ज्वाइन कर लीजिए। ज़्यादा टाइम बचा नहीं है, 15 दिन के आसपास बचा है, तो 10-15 दिन आप वहाँ पर टाइम दीजिए। लैपटॉप कंप्यूटर जैसे क्या होता है वहाँ पर आप टाइप कीजिए तो ज़्यादा बेटर होगा, क्योंकि मोबाइल का स्क्रीन काफ़ी ज़्यादा छोटा होता है। तो यहाँ पे कीजिएगा, फिर वहाँ पे जाइएगा तो थोड़ा स्क्रीन दूसरे टाइप का मिलेगा, कंफर्टेबल फील नहीं कर पाइएगा। तो लास्ट टाइम में मैं सजेस्ट करूँगा कि किसी लैपटॉप या कंप्यूटर पे ही टाइपिंग कीजिए तो ज़्यादा बेटर होगा। कुछ बच्चे का क्वेश्चन है कि किस सॉफ्टवेयर पे टाइपिंग किया जाए। तो मैं तो सोनी टाइपिंग ट्यूटर प्रीफर करता हूँ, फ्री वाला भी है इस पर और परचेज भी कर सकते हैं। सबसे इम्पोर्टेंट बात कि एग्ज़ाम में प्रेशर बिल्कुल भी नहीं लेना है, ये काफ़ी ज़्यादा इम्पोर्टेंट है। अगर आपका स्पीड कम भी है, मान लीजिए कि अभी घर पे करते तो 35, 36, 38 या 40 के आसपास है, फिर भी वहाँ पे क्वालिफाई कर सकते हैं। ये सबसे इम्पोर्टेंट है। मेरे साथ यही हुआ था कि मेरा टाइपिंग स्पीड लगभग 40 प्लस ही था, 41, 42 के आसपास यहाँ पे था, लेकिन वहाँ पे प्रेशर हम ज़्यादा टेंशन नहीं लिए थे। मेरा फर्स्ट अटैम्प्ट था, सोचे थे कि और मार्क्स भी अच्छा था, प्री में भी 168 था और स्क्रिप्ट में भी 67 था, तो हम सोचे थे कि इसी बार कैसे भी करके इसको निकालना है। तो बहुत ज़्यादा प्रेशर था, पहले से प्रेशर था और वहाँ गए तो डर से हाथ काँपने लगा। स्टार्टिंग के 10-15 वर्ड हम टाइप किया तो उस समय हाथ काँप ही रहा था, और फिर इसके बाद प्रेशर इतना ज़्यादा हो गया, जब शुरू में स्पीड घटा तो फिर प्रेशर बढ़ गया, और प्रेशर बढ़ गया तो इसके कारण एरर ज़्यादा हो गया और शायद लाइन मिस हो गया, जिसके कारण मेरा एरर 17% था। तो सबसे इम्पोर्टेंट कि प्रेशर नहीं लेना। इस बार हम बिल्कुल भी प्रेशर नहीं ले रहे हैं। मेरा स्पीड अब 45 के आसपास है और हम प्रेशर इस बार बिल्कुल भी नहीं है, और वहाँ जाकर भी हम एकदम आराम से देंगे, कोई दिक्कत नहीं है। तो सबसे इम्पोर्टेंट है कि प्रेशर बिल्कुल भी नहीं लेना है। वहाँ पर जाकर आराम से शांति मूड में आराम से दीजिएगा, कोई दिक्कत नहीं होगा। शुरू में हाथ थोड़ा काँपेगा, शुरू के कुछ वर्ड टाइप करते समय, लेकिन फिर नॉर्मल हो जाता है। अगर प्रेशर नहीं लेते हैं तो हाथ तो काँपना बंद हो जाएगा, लेकिन अगर एग्जाम का प्रेशर नहीं लेते हैं तो आपका टाइपिंग अच्छा जाएगा। थोड़ा बहुत की का भी आवाज़ आते रहता है, टक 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 टक, सब एक साथ करते रहता है, तो ये सब एक साथ करेगा तो वहाँ पर बहुत फास्ट होगा। तो आपको लगेगा कि सारा बच्चा बहुत फास्ट कर रहा है, हम स्लो कर रहे हैं, लेकिन ऐसा कुछ नहीं होता है। सब बच्चा करता है ऐसे ऐसे सीधा करेगा तो बहुत ज़्यादा साउंड आएगा। तो ये सब देख कर वहाँ पर चलना है। प्रेशर एकदम बहुत ही इंपॉर्टेंट है ये बात, इसलिए मैं बार बार बोल रहा हूँ कि प्रेशर एकदम नहीं लेना है। वहाँ पे अगर नहीं लेते हैं तो अगर आपका स्पीड 35, 36, 40 के आसपास तो आप आराम से क्वालिफाई कर जाइएगा। अब फ़ॉन्ट साइज़, कुछ और बातें हैं जो पिछले वीडियो में भी मैंने डिस्कस किया था कि फ़ॉन्ट साइज़ छोटा करके प्रैक्टिस करना है। यहाँ पे ट्राई कीजिएगा कि जब एक पारा लेते हैं, अगर स्क्रीन पर दिख रहा है तो एक बार में कितने लाइन आना चाहिए, 7-8 लाइन आना चाहिए, क्योंकि वहाँ भी लगभग 7-8 लाइन के आसपास। यहाँ पे देख सकते हैं 2 2 4 2 6 7, 2 2 4 2 6 1 7, इतना भी हम रखे हुए हैं। इससे भी छोटा कर सकते हैं, 8 कर सकते हैं, एक और घटा सकते हैं। ये तो ज़्यादा घट गया, ये ठीक है, 2 4 6 8, ये 8 इतने छोटे फ़ॉन्ट पे कर सकते हैं। तो फ़ॉन्ट साइज़ हमेशा छोटा रखना है। कीबोर्ड हमेशा हार्ड यूज करना है। जैसे एक कीबोर्ड ये तो सॉफ्ट ही है, इतना सॉफ्ट भी नहीं है, ये मीडियम है, तो थोड़ा देर टाइप करते तो ये भी हार्ड हो जाता है। तो यूज हार्ड कीबोर्ड करना है। अगर आपके घर पे हार्ड कीबोर्ड नहीं है तो फिर से मैं वही बोलूँगा कि जाकर किसी साइबर कैफ़े में पुराना कीबोर्ड देखिए और वहाँ पे जाकर पुराने कीबोर्ड पे कीजिए। अगर घर पे करते हैं तो वो बढ़िया कीबोर्ड होगा, नया होगा, फिर वहाँ पे दिक्कत होगी। मेरे साथ भी ये भी प्रॉब्लम हुआ था कि वहाँ पे गए थे तो कीबोर्ड काफ़ी ज़्यादा हार्ड था। यहाँ पे हम सॉफ्टवेयर प्रैक्टिस करके गए थे,
वहाँ पे जब फास्ट करने लगे तो की फंसने लगा और एरर इससे भी ज़्यादा बढ़ गया। तो क्या करना है, कीबोर्ड हमेशा हार्ड यूज करना है। अगर हार्ड घर पे नहीं है तो साइबर कैफ़े ज्वाइन कर लीजिए, कहीं पे कंप्यूटर की दुकान पर कहीं पे जाकर वहाँ पे ओल्ड कीबोर्ड रहता है जो काफ़ी हार्ड रहता है, तो वहाँ पे आप कर सकते हैं। और जो फिर से मैं बोलना चाहूँगा कि जो जिसका स्पीड अभी कम है, थोड़ा बहुत कम है, अगर 30-35 के आसपास है, तो क्या कीजिए कि स्टार्टिंग में डेली पहले ADEF जो होता है ना स्टार्टिंग का जो लेटर, एक सिंगल की उसका प्रैक्टिस कीजिए लर्न एक्सरसाइज में जाकर, और फिर से पैराग्राफ का कीजिए। ज़्यादा टाइम बचा नहीं है, खूब मेहनत कीजिए, लगभग 5-6 घंटा डेली कीजिए। अगर अभी आपका 35 के आसपास है तो अभी इतने दिन में आराम से 40+ किया जा सकता है। तो जितनी बात मैंने बोला है कि प्रेशर कम लेना है, हार्ड कीबोर्ड पे करना है, इसका फ़ॉन्ट साइज छोटा रखना है, तो ये सब एकदम। और एरर, ज़्यादा एरर नहीं होना चाहिए। हाँ, एरर कोशिश कीजिएगा कि 98-99% एक्यूरेसी रहे, एरर 1-2% ही रहे। अगर ऐसे करते हैं तो आपका जो टाइपिंग होगा 100% अच्छा जाएगा, और इस बार मेरा भी अच्छा जाएगा।